हेलो एंड गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त एमजे और मैं हाजिर हूं एक और नए अमेजॉन क्विज के आंसर लेके। तो दोस्तों अभी हम देखने वाले हैं वोट एनिग्मा क्विज के आंसर, जिसका प्राइस है 10,000 रुपये। तो चलिए दोस्तों करेंगे इसको ओपन और देखेंगे आंसर फटाफट से। तो दोस्तों इस क्विज में आप 20 दिसंबर तक पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों करते हैं फटाफट से स्टार्ट। देंगे पहले क्वेश्चन का आंसर 1.54 इंच और सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा स्टैर्प और तीसरा क्वेश्चन का आंसर होगा ट्रू और चौथे क्वेश्चन का आंसर होगा स्ट्रेस लेवल्स और पांचवें और आखिरी क्वेश्चन का आंसर होगा ऑल ऑफ द एबव। दोस्तों इस तरह से होते हमारे सारे क्वेश्चंस करेक्ट। इसका विनर नाम से होगा 25 दिसंबर को। तो दोस्तों इस क्विज में इतना ही, मिलेंगे एक और नए क्विज में, तब तक के लिए जय हिंद।